तो गाइस आज हम ओपन करने वाले पोकेमॉन स्वॉर्ड एंड शील्ड की तरफ से आने वाला लॉस्ट ओरिजिन का कार्ड पैक। एंड अगर तुम्हें इसी टाइप की और अनबॉक्सिंग देखनी है तो इस वीडियो पे कर देना 500 लाइक्स। तो अब इसे जल्दी से खोलते हैं, देखते हैं हमें कोई रेयर कार्ड मिलता है या फिर नहीं। तो जल्दी से मैंने कार्ड्स को शफल कर लिया एंड देखते हैं अभी हमें पहला कार्ड क्या मिलने वाला है। तो पहला कार्ड हमें मिला है क्लिंक का, एंड अब नेक्स्ट मिला है हमें एक वॉर मैडम, एंड अब हमें मिला है एक पचिरिसु जो कि काफी ज्यादा क्यूट लग रहा है। और अब देखते हैं और हेक्सोरस मिल चुका है जो कि काफी पावरफुल लग रहा है। और भाई ये काफी प्यारी लैप्रेस भी मिल चुकी है। एंड नेक्स्ट मिला है एक सीनो स्टार्टर टर्टविग, एंड अब देखते हैं ओ भाई डैडी को काफी ज्यादा कूल ट्रेनर गैलरी कार्ड मिल चुका है। और अब बचा है हमारे पास लास्ट कार्ड, तो देखते हैं इसमें से क्या निकला। एंड अब ये मिला है गैरी एंड उसके वेपोरी